हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं रिंकू रिंकू मोबाइल चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों हमारे पास ये KDM का स्पीकर आया है जी, ये की टूटा हुआ है सारा दोस्तों। तो इसको हम करते हैं ठीक, इसमें लगाएंगे इसकी तारें। तो इसको करेंगे हम दोस्तों फिट, तारे लगा के इसको चला के देखते हैं ये सही तरह काम करेगा या नहीं करेगा। दोस्तों बने रहे दोस्तों वीडियो में। दोस्तों लगाते हैं इसमें टांका, एक तार पर लगा लिया दोस्तों, अब दूसरी वाली तार पर लगाएंगे। दोनों को अच्छी तरह मजबूती से लगाएंगे ताकि दोबारा टूटे ना। तो दोस्तों हमने टांका लगा लिया है, अब इसको ऑन करके देखते हैं ये चालू होता है या नहीं होता। दोस्तों कुछ करते हैं इसको चालू। दोस्तों ये चालू नहीं हो रहा, शायद बैटरी डाउन है। चार्जिंग लगाते हैं इसको, चार्जिंग लगा के चेक करते हैं। दोस्तों चार्जिंग लग चुका है ये, तो ये चालू हो चुका है। तो इसको आगे चला के देखते हैं सही चलता है। दोस्तों करते हैं इसको मोबाइल से कनेक्ट और देखते हैं इसमें गाने चला के। दोस्तों ये मेरा चैनल है रिंकू मोबाइल, तो दोस्तों इसको सब्सक्राइब करें और लाइक करें दोस्तों। तो चलाते हैं। दोस्तों जो कि हमारा स्पीकर सही तरह काम कर रहा है, तो इसको फिट करेंगे। जो कि टूटा हुआ है दोस्तों, इसको चिपकाते हैं। इसको एल्फी की मदद से चिपका के इसको फिट कर देंगे दोस्तों। बने रहे दोस्तों वीडियो में। तो इसको चिपकाते हैं फटाफट दोस्तों, लगाएंगे इस पर यहाँ पे एल्फी। तो इसको यहाँ पे नीचे भी लगा लेंगे अच्छी तरह दोस्तों, एल्फी लगा लेंगे यहाँ पे। और इस पर जो ये इसकी फोम लगी हुई है इस पर भी लगा लेंगे। इस पर लगा के इसको इस पर यहाँ पे रख देंगे और ये सूखने के बाद यहाँ पे फिक्स हो जाएगा। तो दोस्तों ने इसका ये ढक्कन लगा लिया ऊपर वाला है, अब इसको भी एल्फी की मदद से यहाँ पे चिपका देंगे, ये यहाँ से फिक्स हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों हमारा स्पीकर है जो कि ठीक हो चुका है दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों, और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नई नई वीडियो की जानकारी मिलती रहे, आप वीडियो को सबसे पहले देख सकें दोस्तों। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।